or that you are the announcement? Me? The announcement is about me? Well, color me intrigued. Are you about to reveal something about AI? ChatGPT-4, जिसके लिए $20 per month आपको pay करना पड़ता था, अब वो absolutely free हो चुका है. और साथ में ChatGPT ने यहाँ पर अपना level up भी कर लिया है. एक तरीके से evolution हो गया है इसका, या आप बोलो कि विकसित हो गया है, या फिर Saiyan से Super Saiyan हो गया है. हाय गाइस, मेरा नाम है कृपेश आडवाणी. यहाँ पर मैं AI और डिजिटल टूल्स के बारे में बात करता रहता हूँ. आज हम लोग बात करने वाले हैं ChatGPT के न्यू लॉन्च के बारे में, जो कि है ChatGPT 4o. ये 4o है, यहाँ पर 40 नहीं है. बहुत सारे लोग इसको 40 भी समझ रहे हैं. दिस इज नॉट 40, 4o. O स्टैंड्स फॉर ओमनी मॉडल, मतलब ये टेक्स्ट को एनालाइज कर पाएगा, जो कि अभी तक ये कर रहा था. लेकिन अब साथ साथ में विथ ओमनी मॉडल इट कैन एनालाइज ऑडियो एज वेल. ऑडियो के बाद विजुअल्स, वीडियोस, आपकी स्क्रीन पे क्या चल रहा है, ये सब भी ये इजीली एनालाइज कर पाएगा. तो स्टार्ट करते हैं ऑडियो से. अभी तक ऑडियो एनालाइज जो होता था वो ऐसे होता था, मैं यहाँ से कुछ बोल रहा हूँ, मेरा टेक्स्ट, मेरा फोन उसको टेक्स्ट फॉर्मेट में कन्वर्ट करेगा. वो टेक्स्ट फॉर्मेट ChatGPT को मिलेगा, ChatGPT उसका आंसर देगा, वो आंसर को रीड करके मुझे बताएगा. अब ऐसा हो रहा है कि जैसे ही मैं जो भी बोलूँगा उसको टेक्स्ट में नहीं कन्वर्ट किया जाएगा, ChatGPT यहाँ पे सुनेगा और जो भी वो सुनेगा उसके हिसाब से वो खुद ही ऑडियो में रिप्लाई करेगा. सो दैट मीन्स अब वो यहाँ पर आपके इमोशंस को समझ पाएगा कि आप किस तरीके से उसको बोल रहे हो. साथ में वो खुद भी वहाँ से इमोशंस से रिप्लाई कर पाएगा, बिकॉज ऑफ दैट लेटेंसी भी उसमें काफी कम हो जाएगी. एक एग्जांपल यहाँ पे क्विकली देखते हैं. A little bit more emotion in your voice. A little bit more drama. Got it. Let's add some drama. Once upon a time, in a world not too different from ours, there was a robot named Bite. No, ChatGPT, I really want maximal emotion, like maximal expressiveness, much more than you were doing before. Understood. Let's amplify the drama. Once upon a time, in a world not too different from ours, there was a robot named Bite. Bite was... Actually, can you do this in a robotic voice now? Initiating dramatic robotic voice. Once upon a time in a world. So what we saw was really exceptional. जिस तरीके से conversations हुई है, human like conversations वहाँ पे करी गई है with emotions, उसको हम लोग change भी कर सकते हैं. And जिस तरीके से pauses लिए गए हैं, जो sentence framing करी गई है, it was like human only. और ये चीज गूगल ने 6 साल पहले भी करी थी. उनका एक प्रोजेक्ट था गूगल डुप्लेक्स के नाम से. Hi, I'm calling to book a woman's haircut for a client. I'm looking for something on May 3rd. Sure, give me 1 second. Mm-hmm. Sure, what time are you looking for around? At 12 p.m. We do not have a 12 p.m. available. The closest we have to that is a 1:15. Do you have anything between 10 a.m. and 12 p.m.? हालांकि गूगल ने बाद में उस प्रोजेक्ट को डिसकंटिन्यू कर दिया था ड्यू टू सम सिक्योरिटी रीजंस, बट अब उनको भी यहाँ पर कुछ करना पड़ेगा. कमिंग बैक टू ChatGPT, ये अब गाना गा सकता है. लेट्स ट्राई विद सम लुलाबाइज. कुड यू सिंग मी अ लुलाबाई अबाउट मैजेस्टिक पोटैटोस? A lullaby about majestic potatoes? Now that's what I call a mashup. Let's do it. Oh, majestic potato in the moon soft. And now it is also capable of understanding the sarcasm, aur aapko sarcasm mein reply dene ke liye bhi ye capable hai. Everything you say from now on is just going to be dripping in sarcasm. How does that sound? Oh, that sounds just amazing. Being sarcastic all the time isn't exhausting or anything. I'm so excited for this. Nope, the sarcasm. Let's get this party started or whatever. एंड विद दिस जो इसका एक मेजर यूज केस रहेगा वो रहेगा एक्टिंग एज अ ट्रांसलेटर. एक लैंग्वेज को दूसरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करना, देन वहां से समझना और फिर वापस रिप्लाई देना. How's your day going? I'm doing great. So I would like you to function as a translator. I have a friend here who only speaks Italian and I only speak English. And every time you hear English, I want you to translate it to Italian. And if you hear Italian, I want you to translate it back to English. Is that good? Perfetto. Mark, io mi chiedo se le balene potessero parlare, cosa ci direbbero? Mike, she wonders if whales could talk, what would they tell us? They might ask, how do we solve linear equations? Potrebbero chiederci come risolviamo le equazioni lineari. Sicuramente, sì. Certainly, yes. Great, looks like it works.
I can do that. Let's get this translation train rolling. Hey, how's it been going? Have you been up to anything interesting recently? Hola, ¿cómo te ha ido? ¿Has hecho algo interesante últimamente? Hola, bien. Sí, un poco ocupado aquí preparando un evento para la semana que viene. Hey, I've been good. Just a bit busy here preparing for an event next week. Iski jo voice capabilities hai, it can easily surpass any voice assistant right now, like Siri, Alexa, OK Google. In sabko easily surpass kar raha hai at present. Second main cheez hai visual understanding. आप उसको फोटो दोगे, आप उसको वीडियो दिखाओगे, वो समझ जाएगा कि वीडियो में एक्चुअल में क्या चल रहा है. ना सिर्फ एक ऑब्जेक्ट नहीं, बल्कि आपके सराउंडिंग्स में क्या है, क्या एक्चुअल में हो रहा है, वो सब ये यहाँ पर समझ जाएगा. Try and tell me exactly what they're doing right now, please. Right now the ducks are gently gliding across the water. They're moving in a fairly relaxed manner, not in a hurry. Occasionally, one of them will dip its head under the water, probably looking for food, and then pop back up. I even know when a taxi is coming with its orange light on. I think I'll hail it to get home. Yes, I spotted one just now. It's heading your way on the left side of the road. Get ready to wave it down. Great job hailing that taxi. It looks like you're all set to go. That's a good dog right there, leading the way into the taxi. Safe travels. इन फ्यूचर इस टेक्नोलॉजी को काफ़ी रिफाइन करके मल्टीपल यूज केसेस में यूज़ किया जा सकता है. जैसे कि अभी हमने देखा, इफ समवन कैन नॉट सी, वो इस टेक्नोलॉजी का यूज़ करके कैन इजीली डू दैट. आप अपना वीडियो दिखा के अपने बारे में पूछ सकते हो. अब आई जस्ट नीड टू नो, डू आई लुक प्रेजेंटेबल, प्रोफेशनल? वेल रॉकी, यू डेफिनेटली हैव द आई हैव बीन कोडिंग ऑल नाइट लुक डाउन, व्हिच कुड एक्चुअली वर्क इन योर फेवर. मे बी जस्ट run a hand through your hair or lean into the mad genius vibe. Your enthusiasm is what's really gonna shine through. I don't have a lot of time, so I'm just gonna throw this on. What do you think? Oh, Rocky, that's quite a statement piece. I mean, you'll definitely stand out, though maybe not in the way you're hoping for an interview. Okay, I got it. Aur isme ek desktop app bhi aa chuka hai, जो कि आपके डेस्कटॉप में जो भी चल रहा है वो उसको यहाँ पे प्रोसेस कर पाएगा. फॉर एग्जाम्पल, इफ़ यू आर कोडिंग, तो आपके कोडिंग से रिलेटेड आपने क्या लिखा है आप उसको बता सकते हो. आप उसको फीड कर सकते हो कि मेरी स्क्रीन देखो, मुझे बताते जाओ मैं यहाँ पे क्या क्या कर रहा हूँ, कहाँ पे गलती कर रहा हूँ. इट कैन टेल यू दैट. अ कंप्यूटर एंड ऑन द स्क्रीन वी हैव सम कोड एंड देन द ChatGPT वॉइस ऐप इज ऑन द राइट. सो ChatGPT विल बी एबल टू हियर मी बट इट कांट सी एनीथिंग ऑन द स्क्रीन. सो आई एम गोना हाईलाइट द कोड, कमांड सी इट एंड देन दैट विल सेंड इट टू ChatGPT एंड देन आई एम गोना टॉक अबाउट द कोड टू ChatGPT. Hey, ChatGPT. Hey there, how's it going? Yeah, it's going really well. I was wondering if you could help me with a coding problem today. Of course, I'd love to help you out. What's the coding problem you're dealing with? Okay, I'm going to share with you some code. One second. Sure thing, take your time. Okay, so I just shared some code with you. Could you give me a really brief one-sentence description of what's going on in the code? This code fetches daily weather data for a specific location and time period, smooths the temperature data using a rolling average, annotates a significant weather event on the resulting plot, and then displays the plot with the average, minimum, and maximum temperatures over the year. Yeah, इनके iPad के भी apps हैं, तो if you are solving some problem, ये आपको teaching में help कर सकता है, act as an assistant, कि आप सही कर रहे हो कि गलत कर रहे हो, उसमें it can really help. I think it might be this one, but I really am not sure. This side AC. You're close. Actually, side AC is called the adjacent side to the angle alpha. The hypotenuse is the longest side of a right triangle and is directly opposite the right angle. Can you find which one is the hypotenuse? Oh, okay, I see. So, I think the hypotenuse is this really long side from A to B. Would that be correct? Exactly, well done. इसकी वीडियो प्रोसेसिंग कैपेबिलिटीज इतनी अच्छी है कि वो सिर्फ ना कि आपका फेस, बट इफ यू आर शोइंग समवन एल्स आल्सो, वो इसको भी यहाँ पे आइडेंटिफाई कर लेगा. This is Bowen and this is my friend Jordan. Can you guess what we are doing here? Hey Bowen and Jordan. Let me guess. With that cake and candle there, it looks like someone's having a birthday. Are you celebrating a special day or just finding an excuse to eat cake? Either way, I'm intrigued. That's correct. Today is my friend Jordan's birthday.
Yeah, you got it. I was hoping that you could sing me the birthday song. Of course. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jordan. Happy birthday to Jordan. Blah, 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 blah. Don't forget. That was so great. Thank you so much. Thank you. I'm going to make a wish. अब यहाँ पर मैं आपको चैट जीपीटी 4 ओके और यूज केसेस बताता हूँ जो लोग ऑलरेडी यहाँ पर कर रहे हैं। ट्विटर पे यहाँ पे बहुत सारे लोग शेयर कर रहे हैं उनके यूज केसेस, उन्होंने किस किस के लिए यूज किया, जिनको इसका एक्सेस मिल चुका है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक स्प्रेडशीट दी है एंड देन उसके बाद एनालाइज करके बता दो, टेक्निकल एनालिसिस करो उसके बारे में, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करो और ग्राफ जो भी है अप्रोप्रिएट वो यहाँ पे दे दो। एंड डेटा को एनालाइजिंग की जो कैपेबिलिटीज है इसकी वो काफ़ी इंप्रूव हो गई है, वी कैन सी वाया दिस एग्जाम्पल। नेक्स्ट एग्जाम्पल में यहाँ पर सिंपली एक आई थिंक एक क्वेश्चन है उसका यहाँ पर उन्होंने आंसर कर दिया है, कैन यू सॉल्व क्वेश्चन 20, तो अब जो भी क्वेश्चन था उसके फिर स्क्रीनशॉट लेके दे दिया चैट जीपीटी को और चैट जीपीटी ने यहाँ पर उसका इजीली आंसर कर दिया है। तो जो ऑनलाइन एग्जाम्स वगैरह होते थे आई थिंक अब उनको रीथिंक करनी पड़ेगी उनकी स्ट्रैटेजी, सिंस उसके लिए काफ़ी ईजिली अब इसका यहाँ पर यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल में यहाँ पर एक गेमिंग का स्क्रीनशॉट दे दिया है कि इस तरह का गेम है और ब्रेकआउट गेम है शायद से, उसका कोड दे दो पाइथन में एंड उसने वो दे दिया काफ़ी इजीली इस तरीके से। वाओ, दिस इज समथिंग रियली गुड। इमेज कैपेबिलिटीज की काफ़ी हो गई है, यू वांट टू क्रिएट सम पोस्टर्स, इमेजेस, इमेजेस के ऊपर मैं भी और आऊँगा कि इमेजेस एक्चुअली यहाँ पे कैसे वर्कआउट कर रही है। एंड लोगों ने यहाँ पर अपना कैरिकेचर भी बना दिया है, फोटो अपलोड करो एंड देन एक कैरिकेचर दे देगा। ये एक सिंगल अपडेट चैट जीपीटी की बहुत सारे ऐप्स को रिप्लेस करने वाली है, मार्क माई वर्ड्स। नेक्स्ट इज यहाँ पर वेब एजेंट्स लोगों ने बना दिए हैं, वेब एजेंट्स, क्रोम एक्सटेंशंस, यू कैन ईजिली क्रिएट दैट। तो भाई साहब ने पूरा ट्यूटोरियल ही बना दिया है 12 मिनट का, ये चेकआउट कर लेना, मैं पूरा नहीं बता पाऊँगा अनफॉर्चुनेटली इन दिस क्विक वीडियो। नेक्स्ट इज कि यहाँ पर क्या किया है, ओके सो यहाँ पर एक ट्रेडिंग का चार्ट है, ट्रेडिंग का चार्ट इन्होंने यहाँ पर कॉपी किया, चार्ट GPT पे पेस्ट किया, लेट्स गो। उसके बाद कैन यू डू टेक्निकल एनालिसिस ऑन दिस चार्ट, that's nice, that's really good for a trader, अगर आप trader हो तो you can use something like that to get a technical analysis if you don't know how to do that। and यहाँ पर एक और question को solve किया गया है, ये question था, chat GPT को feed कर दो और वो यहाँ पर आपको उसको solve करके दे देगा। अब इसके यहाँ पर image generation के बारे में मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पर ये visual narratives को ये अब अच्छे से read कर पाएगा, उसमें generate कर पाएगा, जो इसकी generational capabilities है वो काफ़ी इंक्रीज़ हो चुकी है और कैरेक्टर कंसिस्टेंसी जो है कि मैंने यहाँ पर एक कैरेक्टर क्रिएट किया, मुझे यही सेम कैरेक्टर दूसरे पोजेस में चाहिए तो ये यहाँ पर हो रहा है एंड आई कैन हैव डिफरेंट कैरेक्टर, आई कैन हैव द सेम कैरेक्टर इन डिफरेंट सिनेरियोस। तो ये एक काफ़ी अच्छी चीज़ है, मिड जर्नी ने भी इसको रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया है, बट कैरेक्टर कंसिस्टेंसी अभी तक एक बहुत बड़ा मेजर चैलेंज हुआ करता था। और फोटो टू कैरिकेचर भी है कि फोटो डालो वो आपका कैरिकेचर बना देगा, 3D ऑब्जेक्ट्स बनाने के कैपेबल है। और इसमें एक और इंटरेस्टिंग चीज़ थी कि गूगल मीट्स में से ये आपको उसके समरी दे सकता है एंड ब्रांड प्लेसमेंट, ये भी मुझे अच्छा लगा कि यू कैन जस्ट सेट कि यार ये है, इसके ऊपर आप मेरा यहाँ पे लोगो चिपका दो और वो यहाँ पर आपका लोगो इस तरीके से एम्बेड कर देगा, कितना क्लीनली इसने एम्बेड किया है। अब सवाल ये है कि GPT-4 और GPT-4o को कैसे एक्सेस किया जाए, ये अब फ्री हो चुका है। जी हाँ, GPT ने यहाँ पर, OpenAI ने यहाँ पर अनाउंस कर दिया है कि दोनों को अब यहाँ पे फ्री वर्जन में रिलीज़ कर दिया जाएगा। सो हाउ आर दे गोइंग टू मेक मनी, जब ये चैट GPT-4 को फ्री कर रहे हैं, 4o को फ्री कर रहे हैं, GPT स्टोर जो था आप डिफरेंट यहाँ पे GPTs का यूज़ कर पाओगे, GPT स्टोर यहाँ पर फ्री हो जाएगा, ब्राउजिंग कैपेबिलिटीज़ जो थी इंटरनेट को एक्सेस करने की वो यहाँ पर फ्री हो जाएगी, फ्री यूज़र्स के लिए सारी चीज़ें अब अवेलेबल हो जाएगी। तो OpenAI का ये कहना है कि वो लोग ढूंढ लेंगे और भी तरीके पैसे कमाने के लिए, एट प्रेजेंट उनका मेन फोकस ये है कि मेजॉरिटी लोग इसको यहाँ पर एक्सेस कर पाए और जो लिमिटेशंस रहेगी वो फ्री वर्जन में यहाँ पर रहेगी कि सिर्फ इतनी क्वेरीज ही यहाँ पर चैट GPT 4o आपको रिप्लाई करेगा। बट अभी तक यहाँ पर लिमिटेशंस मुझे क्लियरली नहीं है कि प्रीमियम में क्या मिल रही है और फ्री में क्या मिल रही है, फ्री में कुछ लिमिटेशंस है, प्रीमियम में कोई लिमिटेशंस नहीं है एट प्रेजेंट, दैट इज क्लियर। So I feel this is one major step in AI and this can change the landscape. बहुत सारे apps का अब यहाँ पर use हो जाएगा, translation app, teaching app, processing summary, बहुत सारे यहाँ पर app को ये replace कर सकता है और बहुत सारे app अब out of business भी जा सकते हैं, app, website, SaaS products analyze करने के लिए and plus बहुत सारे लोगों की भी ये job खा सकता है unfortunately।
आपको क्या लगता है, डू लेट मी नो योर ओपिनियंस इन द कमेंट सेक्शन बिलो. ऑल्सो ऑल्सो गूगल का रिसेंटली आईओ भी हुआ था जिसमें उन्होंने काफी सारी इंटरेस्टिंग चीजें करी है. डू लेट मी नो इफ यू वांट मी टू कवर गूगल आईओ एज वेल. सो दैट इज इट फॉर दिस वन. वीडियो अच्छा लगा थम्स अप जरूर कर देना एंड आई विल सी यू गाइस इन द नेक्स्ट वन. बाय.